है कि मुझे खाने को नहीं मिल रहा है। मेरे खाने पे प्रतिबंध लगा दिया गया है, तो मुझे नहीं मिल रहा है खाने को। ये खा रहे हैं, इनको दया नहीं आ रही बिल्कुल। आधा पराठा खिला दे। नहीं। गब्रू क्या लगा दे रही। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब? आई होप अच्छे होंगे। और गाइस, कल हमारे चैनल पे दो लोगों ने नई मेंबरशिप ली है, एक वीरेन नेगी जी ने और दूसरा रोशन ढिलो जी ने। सो गाइस, आप दोनों का स्वागत है हमारे चैनल पे। और गाइस, आप लोग भी ले सकते हैं जाके मेंबरशिप, आप देख सकते हैं वहाँ पे जाके चैनल के यहाँ पे ज्वाइन का बटन आ रहा होगा। सो और आज का व्लॉग स्टार्ट करते हैं। हमारे घर में आलू और प्याज के पराठे बने हुए हैं, और उसमें एक दुख की बात यह है कि मुझे खाने को नहीं मिल रहा है। मेरे खाने पे प्रतिबंध लगा दिया गया है, तो मुझे नहीं मिल रहा है खाने को। एक पराठा भी नहीं दिया मुझे खाने को, और ये लोग खा रहे हैं मेरे सामने सामने खा रहे हैं। और ये दही में डुबा के खा रही है। एक दे दे पराठा, दिखा दूँ तो ये भी खाते हुए। और ये नहीं दे रहे पराठा। गाइस, मैं बहुत गिड़गिड़ाया भी इनके सामने, लेकिन इन्होंने नहीं दिया। बहुत सारे बनाए थे इन्होंने, 10-15 करीब। और गाइस, ये आलू और प्याज के पराठे बनाए हुए हैं, और ये खा रही भुक्कड़। एक तरफ को दिखा दूँ, नहीं। ये दही में डुबा के खा रही है। शर्म नहीं आ रही तुझे? ये खा रहे हैं, इनको दया नहीं आ रही बिल्कुल। आधा पराठा खिला दे। नहीं। मैं बता कैसा देख रहे नहीं मिलेगा आपको, नहीं मिलेगा। पाप चढ़ेगा तुझे, भगवान माफ़ नहीं करेगा मिलेगा तुझे। आपको। घर वाले हमारे सारे टमाटर के खेत में गए हुए हैं, तो इन दो लोगों ने पराठे बनाए थे, तो मैंने इनको बहुत कहा कि दे दो करके, नहीं दे रहे हैं। विजय भी उधर ही गया है। और गाइस, अभी मेरा एग्ज़ाम आने वाले हैं मेरे, तो इसलिए मैं नहीं गया। इसलिए काम बहुत है वैसे खेत में, लेकिन गया नहीं मैं। और पढ़ाई करना भी ज़्यादा ज़रूरी है, तो एग्ज़ाम बहुत नज़दीक आ गए, तो थोड़ी देर पढ़ लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं थोड़ी देर में। और गाइस, अभी 11 बज रहे हैं, और अभी मैं जा रहा हूँ खेत की तरफ पानी लगाने के लिए। आज गेहूँ में पहली बार पानी लग रहा है। तो जो गेहूँ की फसल बोई जाती है, उसमें जो पानी लगता है 22 दिन के बाद लगता है, तो अब 22 दिन हो चुके हैं, तो अब पानी लगाने जा रहे हैं। विजय भी घर आया हुआ है इस समय पे, तो फावड़े दोनों रेडी हो चुके हैं, और हम भी रेडी हैं। अब चलते हैं खेत की तरफ। और ये गबरू अंगड़ाई ले रहा है। गबरू इधर आ। गबरू क्या लगा दे रही। गबरू इसको बढ़ना, गबरू को पकड़ लेंगे। ऐसा मत कर। गबरू जा। अभी हम बैठे हैं खेत के पास में, और पानी का इंतज़ार कर रहे हैं। अभी हमारी बारी कितने बजे थी? 11 बजे से बारी थी। अब हमारी बारी आएगी 1 बजे। अभी खाली नहीं हुआ ना उनका खेत, तो अभी खनाई जी लगा रहे हैं पानी, और उसके बाद हमारे पास आएगा, फिर हम लगाएंगे पानी। और धूप गायब हो गई आज, ये पता नहीं, बोल रहे थे कि बारिश बताई हुई है, और वो बताने वाला कौन है? पता है, ऐसा बहुत बार हुआ उत्तराखंड में, जब जब बारिश बताई होती है तो बारिश नहीं आती है। तो बहुत कम चांसेस होते हैं कि बारिश आए, बट देखते हैं बारिश आती नहीं आती है। इस समय धूप गायब हो गई है, और ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल दिसंबर वाला मौसम। वैसे दिसंबर हो ही गया स्टार्ट, बिल्कुल वैसी मौसम लग रहा है। तो अभी पानी कितना ठंडा होगा, तो पानी में जाके पता चलेगा। और गाइस, बीच में हमने कुछ कॉमेडी शॉट्स डाले हैं, तो एक बार आप जाके ज़रूर देखिएगा। और हाँ, सभी से रिक्वेस्ट है कि जो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को ज़रूर बताइएगा कि हमारे चैनल के बारे में। तो काफ़ी मेहनत करते हैं, और आप लोगों से थोड़ा सा इतनी उम्मीद भी रखते हैं कि आप लोग अपने रिश्तेदारों और दोस्तों को बताएंगे कि चैनल सब्सक्राइब करने के लिए। सो गाइस, प्लीज़ शेयर करिएगा सबसे ज़्यादा। और गाइस, कुछ दिन पहले हम लोग जैसे बाइक में जा रहे थे ना, तो विजय को ठंड लग गई थी। तो ठंड के बाद क्या हुआ कि इसको खांसी स्टार्ट हो गई। तो तुम पहले स्टार्टिंग में ठंड की दवाई लाए थे, तो ठंड तो ठीक होगी, फिर खांसी स्टार्ट होगी। तो फिर मैं परसों इसके लिए खांसी की दवाई लेके आया था। तो उससे खांसी तो नहीं रुकी, उससे दस्त स्टार्ट हो गए। और जब इसको दस्त मतलब लूज मोशन स्टार्ट हो गए थे, तो उसकी वजह से अब ये खांस नहीं सकता। तो फाइनली इसकी खांसी पे आराम आ गया है। तो अल्टीमेटली खांसी रुकनी थी, तो अब कभी कभी ऐसा होता है कि आपके लूज मोशन की वजह से रुक जाती है, तो ये है रुक गई खांसी। रोक रखी है मैंने, रोकी नहीं है। और अब ये खांस नहीं सकता। बाकी आप समझदार है, क्यों नहीं खा सकता। किसी को सलाह देना चाहता है खांसी कैसे रोके? बता। दस्त लगा लो खुद को। सो गाइस, किसी की अगर खांसी नहीं रुक रही तो 10 लगा ले तो। पड़ा है। अरे देखता हूँ। कैसे मैं पानी लगा लेता हूँ पहले, उसके बाद थोड़े से
फिर यहाँ पे पता नहीं कितना समय लगेगा, फिर मिलते हैं घर पे। गाइस अभी मैं खेत से आ रहा हूँ और अभी मैंने नहाया भी नहीं है, पूरा गीले हो रही है और जैकेट जो थी वो भी बाहर की गीली हो रही थी, पैर दिखा ये भी सब गीले हो रहे हैं। तो अभी मैं नहाता हूँ, उससे पहले घर वालों ने बोला लकड़ी फाड़ दे, क्योंकि हम लोग जो पानी गर्म करते हैं ना वो लकड़ी में करते हैं। मैंने आपको उसमें बताया था, हम लोग यहाँ पे रॉड यूज़ नहीं करते और ना गीज़र भी यूज़ नहीं करते, तो लकड़ी का ही करते। तो जंगल में जो सूखी लकड़ी होती है तो मैं फाड़ लेता हूँ। और अब मौसम भी ठीक नहीं है यहाँ पे। सो गाइस अब इस व्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं, फिर उसके बाद टाइम मिलेगा नहीं, क्योंकि इसकी रोशनी चाहिए आँखों की। सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक अपना ख्याल रखें और मिलते हैं अगली वीडियो में और लकड़ी फाड़ लेते हैं। बाय।